वाओ, ये कौन है? अरे ये तो मुन्नू है। ये मुन्नू का घर है और ये मुन्नू का छोटा भाई है। चलो। अरे ये क्या? ओ नो, कुत्ते को कंगारू खा रहा है। चलो चलो, कुत्ते को बचाते हैं, किसी की हेल्प लेते हैं। चलो चलो, इनके पास चलते हैं। पिगलू राज। और ये कौन है? अरे ये तो डोरेमोन है। चलो चलो चलो, इनसे बंदूक उधार लेते हैं। ओह नो, ये तो बंदूक है। चलो चलो चलो, इसको मारते हैं, कंगारू को मारते हैं। चलो चलो। वाह, अरे लगता है कंगारू मर गया। चलो चलो, कुत्ते की जान बचाते हैं। चलो चलो, कुत्ते की जान बचाते हैं, बहुत मजा आएगा। चलो कुत्ते, तुम इसमें लग जाओ। वाह, चलो कुत्ते को ठीक करते हैं। वाह, कुत्ता ठीक हो गया। अरे वाह, बहुत बढ़िया। चलो कुछ चीजें लेने चलते हैं, बहुत मजा आएगा। वाह, चलो चलो। टिन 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 टिन। वाह, अरे ये कौन है? ये तो बेबी है। बेबी क्या बेच रहा है? बेबी तो चीजें बेच रहा है खाने की। अरे यहाँ तो लॉलीपॉप भी है, बिस्किट भी है, चिप्स भी है और कुरकुरे भी है। चलो, मैं ये सब मैं खाने वाला हूँ। चलो इनसे ले लेते हैं। चलो बेबी, 50 रुपये लो और हमें ये सब चीजें दे दो। चलो चीजें को लोड करते हैं। वाह, एक चीज यहाँ पर। वाह, लॉलीपॉप। वाह, ये क्या है? ये तो पल्स है। पल्स तो मुझे बहुत अच्छी लगती है भैया। वाह, ये लॉलीपॉप। वाह, ये टॉफी है, टॉफी भी रख देते हैं। चलो, ये तो पार्ले जी है। और भी चीज़ें यहाँ पर पड़ी है। चलो ये सब लेके चलते हैं। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, चलो ये सब इनको दे देते हैं। वाह, बहुत मजा आएगा। वाह, चलो ये तुम्हारे लिए है। चलो बेबी, ये तुम खा लेना अच्छे से। वाह, अरे बेबी क्या कर रहा है? बेबी तो दूध पीने लग गया। बेबी के लिए तो चीज़ें लेके आया हूँ मैं। बेबी तो चीज़ें खाएगा। चलो ये टॉफी खाओ बेबी। पल्स टॉफी खाओ। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो खरगोश को देते हैं। ये तो खरगोश, तुम टॉफी खाओ, बहुत मजा आएगा। वाह, अरे ये पिगलू राज है, इन दोनों ने हमारी हेल्प की थी। चलो इनको देते हैं लॉलीपॉप। चलो लॉलीपॉप खाओ। वाह वाह, बहुत मीठी है। वाह, मुझे बहुत अच्छा लगा लॉलीपॉप खा के। थैंक यू सो मच। चलो इसको खिलाते हैं। पिगलू राज, लॉलीपॉप क्लियर करो। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आया। वाह, आगे भी देते रहना, मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया। चलो देखते हैं आगे कौन है। वाह, अरे कुत्ता क्या कर रहा है? कुत्ता तो गर्दन को हिला रहा है, लगता है ये ठीक हो गया। चलो, अरे ये कंगारू तो मर गया। वाह, बहुत बढ़िया। चलो, अरे ये मुन्नू का घर है ये तो। वाह, अरे ये क्या? अरे बाघ तो गुड़िया को खा रहा है। चलो चलो, बाघ को मारते हैं। चलो, टिंग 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 टिंग। वाह, चलो मर जाओ तुम। वाह, बहुत बढ़िया। अरे गुड़िया का सिर तो अलग हो रखा है। चलो गुड़िया को ठीक करते हैं। वाह, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो गुड़िया, तुम लग जाओ। वाह, चलो गुड़िया ठीक हो गई। वाह, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। बेबी क्या कर रहा है? बेबी तुम्हारी कैप हटा दो। वाह, अरे ये तो टकला है। टकला क्या कर रहा है? टकला तो लगता है चीजें बेच रहा है। चलो टकला को उठा देते हैं यहाँ से। अरे ये तो बैठता भी है। ओ नो, ये तो सो गया। ओ, इसकी तो चेयर गिर गई। चलो चेयर को सीधा करते हैं। चलो टकला, बैठ जाओ तुम अच्छे से। हाँ, क्या बेच रहे हो? चीज़ें बेच रहे हो क्या इससे? चलो बेचते रहो। हाँ, सारी बेच देना, पहले शाम पहले। ठीक है, चलो बढ़िया। बाबा, मुझे चीज़ी दिला दो प्लीज, मुझे बहुत भूख लगी है। नहीं तो मैं शाम को खाना नहीं खाऊंगा, मैं रोने लग जाऊंगा। प्लीज मुझे दिला दो, मैं रो रहा हूँ। चल ठीक है, चीज़ें ले लेना, बस रोई मत, चुप हो जा। चलो गाड़ी में बैठो और अच्छे से चलना। चलो ढींढ। वाह, मैं चीज़ें लेने जा रहा हूँ, मुझे बहुत मजा आ रहा है। वाह, अरे वाह वाह, इतनी सारी चीजें। ये चीजें कौन बेच रहा है? अरे ये चीजें तो पिंकू बेच रहा है। वाह, क्या क्या है देखते हैं। वाह, चिप्स है, कुरकुरे हैं और टॉफियां हैं, चॉकलेट है, लॉलीपॉप है। वाह, चलो ये सब मैं मेरे दोस्तों के लिए ले लेता हूँ। वाह, चलो पिंकू को पैसे देते हैं। वाह, चलो पिंकू, 50 रुपये लो और हमें हमें ये सारी चीजें दे दो। ये सारी कुरकुरे हमें दे दो। अच्छे से पकड़ो पैसे को। वाह, पिंकू ने पैसे ले लिए हैं, लगता है ये अपन को चीजें दे देगा।
वाह, चलो अच्छे से पकड़ो, छोड़ो मत, पैसे हैं, पैसे को छोड़ते नहीं है। चलो चलो, चीजें ये सारी ले लेते हैं। वाह, लॉलीपॉप को यहाँ रखो, दूसरी लॉलीपॉप को भी यहाँ रख दो। अरे ये तो गिर गई। चलो चलो, अच्छे से रखो, ऐसे नहीं रखते। चलो, वाह, लॉलीपॉप मिल गई। टॉफियाँ भी रख देते हैं। टॉफी तो मुझे बहुत अच्छी लगती है मम्मा, टॉफी मेरी फेवरेट है। टॉफी को तो मैं छोड़ता ही नहीं हूँ। चलो चलते हैं, मेरे दोस्तों को देते हैं। चलो, मेरे दोस्त कहाँ हैं, देखते हैं। अरे बेबी, बेबी क्या कर रहा है? बेबी तो जूस पी रहा है, फ्रेश मैंगो जूस पी रहा है। वाह, ये तो बेबी दूध गटागट पी रहा है, किसी से बात ही नहीं कर रहा, अकेला अकेला पी रहा है। और ये बेबी क्या कर रहा है? अरे ये तो दूध पी रहा है। ओह नो, ये तो खाली कर दिया दूध की बोतल को। वाह, इधर कौन है? इधर तो डॉगी है। डॉगी को भूख लगी है क्या? डॉगी को क्या खिलाए? डॉगी को चलो टॉफी खिला देते हैं। चलो डॉगी, टॉफी खा लो, टॉफी खा लो रे बाबा, अच्छे से खा लो। अरे इधर कौन है? इधर तो पिगलू राज है। पिगलू राज, वाह, मुझे टॉफी बहुत अच्छी लगती है, थैंक यू मुझे टॉफी देने के लिए। अरे खरगोश, चलो खरगोश को टॉफी खिलाते हैं। वाह वाह, ये क्या दे दिया तुमने? मेरे तो मौज हो गई आज टॉफी खाकर। अरे ये बाघ उधर क्या देख रहा है? ये बाघ तो पिंकू को देख रहा है। पिंकू को खा नहीं चाहिए बाघ। ओ नो, ये तो खाने वाला है। ओ नो, ये तो खोपड़ी में छेद कर दिया। पिंकू तो मर गया। ओ नो, पिंकू को तो छेद हो गया, मर गया दिखता है। अरे मर जाने दे, क्या फर्क पड़ रहा है, वैसे भी बहुत कमा लिया, बहुत खा लिया, मोटा और रखा खा खा कर। चलो चलते हैं उधर साइड में। हो, इधर क्या चल रहा था? इधर तो डॉग अपनी गर्दन को हिला रहा था लगातार। चलो हिलाते रहे। चलो ठीक है, बढ़िया है। वाह, इतनी सारी चीजें, ये चीजें कौन बेच रहा है? अरे ये चीजें तो पिंकू बेच रहा है। चलो चलो, ये चीजें अपन खरीद लेते हैं। पिंकू को 50 रुपए देते हैं। चलो पिंकू, 50 रुपए लो और ये सारी चीजें हमें दे दो, ये मेरे दोस्तों को खिलाऊंगा। वाह, बिस्किट तो मैं मछली को दूंगा। मछली बिस्कुट खाओ। वाह, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। वाह, खरगोश जूस पी लो। वाह, जूस बहुत अच्छा है। वाह, बढ़िया। चलो, अरे कुरकुरे, चिप्स तो मुझे बहुत अच्छी लगती है भैया। वाह, ये चिप्स चलो डोरेमोन को दे देते हैं। वाह, डोरेमोन चिप्स को पूरा खाना। वाह, लॉलीपॉप कौन खाता है? लॉलीपॉप तो छोटा बेबी खाता है। छोटा बेबी, वाह वाह, बहुत मीठी चिप्स है, बहुत मीठी लॉलीपॉप है, बहुत मीठी लॉलीपॉप है। भैया तुम भी लॉलीपॉप खाओ। वाह, आज मुझे बहुत अच्छी नींद आएगी, इतनी मीठी लॉलीपॉप खाया हूँ मैं आज। चलो मैं पूरी खाऊंगा इसको तो। वाह, चलो आगे क्या है? आगे तो टॉफी है। टॉफी तो बंदर मामा खाएगा। चलो बंदर मामा टॉफी खा लो। वाह, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो एक और टॉफी। ये टॉफी तो इस बाघ को दे देते हैं। अरे इसकी तो दांत भी है, ये तो खा जाएगा इसको। वाह, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो आगे क्या है? आगे तो इसमें भी टॉफी है रंग बिरंगी। चलो ये इसको मंकी को दे देते हैं। वाह, अरे एक और थैली, इसमें तो कुरकुरे हैं, कुरकुरे, टोमेटो कुरकुरे। ये तो मुन्नू को दे देते हैं। मुन्नू, तुम ये कुरकुरे खा लेना और घर पर ही रहना, घर का अच्छे से ध्यान रखना, कहीं बाहर मत जाना, कोई आ गया तो बता देना मेरे को, और चाबी अपने साथ रखना, ज़्यादा खेलने मत जाना बाहर, ठीक है? चलो एक चिप्स इसको दे देते हैं। चलो मुन्नू, एक चिप्स तुम्हारे लिए है, एक तुम्हारी भैया के लिए चिप्स है। चलो इसको लॉलीपॉप दे देते हैं। वाह, तुम लॉलीपॉप ले लो। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, बहुत बढ़िया लॉलीपॉप है, वेरी नाइस। डॉग क्या कर रहा है इधर? डॉग, लॉलीपॉप क्लियर करो, ऐसे नहीं करते, मना नहीं करते, मना नहीं करना चाहिए, मीठी लॉलीपॉप है, मना नहीं करना चाहिए। वेरी गुड। पिगलू राज, टोपी क्लियर करो। वाह, बहुत बढ़िया, नाइस टोपी, मजा आ गया, बढ़िया सोऊंगा आज, बढ़िया, वेरी नाइस। वाह, एक और चिप्स की थैली। अरे वाह, ये किसको दे? ये किसको दे? किसका नंबर नहीं है यहाँ? अरे इस बेबी का नंबर नहीं है यहाँ। चलो इसको दे देते हैं। वाह,
अरे ये तो हंस रहा है, ये तो खुश हो गया, ये बहुत खुश हो गया, ये तो चिप्स की थैली देखकर बहुत खुश हो गया। वाह वेरी नाइस। चलो चलो, अरे ये बेबी तो गिर गया, चलो चलो इसको दूध पिलाते हैं और दूध पिलाकर इसको सुला देते हैं। वाह वाह, दूध पूरा पी गया। मैं अब सोऊंगा, मुझे दूध बहुत अच्छा लगता है, मैं दूध पीता हूँ, मैं ज्यादा कुछ नहीं पीता हूँ। अरे ये तो हंस रहा है, ये तो हंस रहा है, हंसेगा ही, दूध जो पिया है हंसना भी पड़ेगा इसको, दूध तो पिए है भाई, दूध पी लिया मैंने दाब कर। चलो चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अरे ये कंगारू है, ओ नो ये तो कंगारू उड़ रहा है, ओ माय गॉड ये तो उड़ता है, ओ नो ये तो डांस भी करता है, ये किसी को खाने से, ये किसको खाएगा, ओ नो ये तो बेबी को मम्मी को खा रहा है, ओ नो ये तो खा गया, बेबी को मम्मी को खा गया। चलो चलो इस कंगारू को मारते हैं। वाह वाह, चलो ये मर गया, वाह वेरी नाइस, ये तो मर गया, वेरी नाइस वेरी गुड। वाह मेरे पास कितने सारे खिलौने हैं, चैनल को सब्सक्राइब करो, ये सारे खिलौने मिल जाएंगे आपको। वाह वेरी नाइस। अरे ये पिंकू क्या कर रहा है, ये पिंकू तुम भी आ जाओ। अरे नो पिंकू तो उड़ रहा है, ओ नो इसमें तो शक्तियाँ है, ओ नो ये तो उड़ रहा है, ये उड़ता भी है पर ये बोलता नहीं है किसी से, ये किसी से बोलता नहीं है, पता नहीं क्या पास्ट रख रखा है क्या। अरे मत बोले कोई बात नहीं, पर चीज़ें अच्छी से बेचना तो चीज़ें सारी बेच देना, खाने पीने की लॉलीपॉप बेचते रहना, ठीक है ठीक है।